16 औरतों का एक रात को बलात्कार हुआ। हमारे साथ अन्याय अत्याचार होता है, हमारी महिलाओं का बलात्कार होता है। ये सारी बातें रो रो कर वो चिल्लाता है, सदियों से चिल्लाता है। जब मैं उनको कहता हूं कि अगर इन सारी मुश्किल मुसीबत का हल करना है तो हमें हुक्मरान बनना होगा, क्योंकि मैंने मुट्ठी भर पठानों को देखा है, मुट्ठी भर मुगलों को देखा है, बहुत कम संख्या वाले अंग्रेजों को देखा है, और अंग्रेज जाने के बाद 15% ऊंची जाति के लोगों को देखा है। इन सारे हुक्मरानों को मैंने देखा है, इनके ऊपर अन्याय अत्याचार नहीं होता है, इनकी महिलाओं का बलात्कार नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि यह अन्याय अत्याचार हुक्मरान के साथ नहीं होता है। अगर हमें भी अन्याय अत्याचार का अंत करना है, अगर और कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ इतनी ही चाहत है कि हमें अन्याय अत्याचार का अंत करना है, तो उसके लिए भी हमें हुक्मरान बनना जरूरी है। देश तो बहुत बड़ा है, ये जरूरत तो बहुत बड़े समाज की, 85 करोड़ लोगों के समाज की, इस देश की 100 करोड़ आबादी में से 85 करोड़ लोगों के समाज की ये जरूरत है। पूरे देश की जरूरत है, देश के प्रदेशों की जरूरत है। जब उत्तर प्रदेश में अन्याय अत्याचार बढ़ा, उसके खिलाफ उठकर जिनके साथ अन्याय होता था उनको हमने तैयार किया, उनकी कोई शक्ति बनाई, उनके कुछ एमएलए एमपी चुनकर लाए। उसके आधार पर हमें भी सरकार में हिस्सा डालने का मौका मिला। पूरी सरकार तो नहीं बनी, सिर्फ हिस्सा डालने का मौका मिला। जो हमारे सहयोग से दूसरों की सरकारें चलती थी, दूसरों के सहयोग से हमें भी सरकार बनाने का, चलाने का मौका मिला। और जिस अन्याय अत्याचार के खिलाफ मेरी गैरहाजिरी में मायावती संघर्ष कर रही थी, उत्तर प्रदेश में एक जगह है अलीगढ़। आप लोगों ने, खासकर अंबेडकर के मानने वाले लोग, अलीगढ़ आगरा के बारे में यहां भी जानते होंगे कि अंबेडकर मूवमेंट श्री बीपी मौर्य, संघप्रिया गौतम के माध्यम से उस क्षेत्र में चली थी। कुछ एमएलए एमपी उधर से उस वक्त बने थे। इसलिए जब वो मूवमेंट खत्म हुई, जो जाटव लोग, शेड्यूल्ड कास्ट के लोग उस मूवमेंट को चला रहे थे, वो अन्याय अत्याचार का शिकार हुए और एक भट्टे के ऊपर जाटव मजदूर औरतें काम करती थी। 16 औरतों का एक रात को बलात्कार हुआ। मायावती को मैं मुलायम सिंह यादव के साथ कोऑर्डिनेटर बनाकर दक्षिण भारत में चला गया।
कि अन्याय अत्याचार के खिलाफ आप जिस सरकार में हमारी साझ है उसमें आवाज उठाएं। जब मुलायम सिंह ने उस आवाज को नहीं समझा तो मुलायम सिंह को हटाकर मायावती को मुख्यमंत्री बनाया गया। I thought that it is not easy to annihilate caste. Perhaps it may not be even possible to annihilate caste. What should be done? So I reached a conclusion that I must take note of caste. Caste is a factor which should not be wished away. We should not try to wish away the caste. Caste is a big factor in India, and wherever the people from India go, if they don't carry anything with them, at least they carry their caste. I have decided that if I had to think about eliminating caste, then I must study more deeply, not on paper, not in books, but in life. I must study more deeply about the caste factor. So, in this conference, while taking note of your desire, all of you have come from all over the world. Your desire is to move towards a casteless society. That is my desire too. But it is not, today it is not as intense as it used to be. I feel that if we are to march towards this end, we must not only take note of caste, but we must learn to handle the caste factor. Why I am here today? Why Mr. Pandian met me in Delhi and had discussions with me? And why a lot of people in Delhi try to meet me, even though I keep on moving, very rarely I am in Delhi. Because they feel that this man has learned to handle caste. This man has learned to handle caste. So, I feel that even if we want to acquire a new vision towards a casteless society, even for that thing, we must try to handle caste. And it is not easy to handle caste. So, in this conference, I would like to make suggestion from my side that if we desire to have a casteless society, without handling caste, we cannot do that.
हमारे चैनल लाइक, शेयर, सब्सक्राइब देखना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, नमो बुद्धाय। धन्यवाद। चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप बहुजन समाज में बाबा साहेब अम्बेडकर और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्न, खाता संख्या 3169576865 IFSC कोड SBIN 0060336, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।